भाई इससे मैं बात नहीं कर रहा हूँ, परेशान कर रहा है उसी टाइम से। चुप हो जा थोड़ी देर के लिए। अब ये देख, अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज के व्लॉग में मज़ा आने वाला है। अपना फेवरेट भी अपने साथ और शिप्स भी आए, तो चलो देखने चलते हैं। ठीक है, चलो चलते हैं। ओके, तो मैं बाहर आ चुका हूँ और ये आप देख सकते हैं, ये मुझे छोड़ ही नहीं रहा है बात करने के लिए। ये इतने सारे शिप्स आ चुके हैं, ये डरपोक है, डर रहा है इनसे। ये देखे इतने सारे शिप्स आ गए हैं, इतने ज़्यादा है भाई। उस साइड पे भी है और ये तो आप देख ही सकते हैं कितने ज़्यादा है। और ये डर रहा है, ऊपर जा रहा है इनसे डर के। ये बस यहाँ पे ये चीज़ खाना खा रहे हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं। चुप हो जा भाई, चुप हो जा। चिप्स से मिल रहे, चिप्स से मिल रहे, ये देख चिप्स। चलो, तो ये अभी अपने आगे जा रहे हैं चराने इनको। अभी यहाँ पे तो बस गैस ख़त्म हो चुकी है, अभी आगे सीधे यहाँ पे चराने जा रहे हैं इनको आगे पे। भाई तू चुप हो जाए एक मिनट के लिए, मुझे बात करने दे इनसे। तो ना यार, यहाँ से जाके सीधा वहाँ पे चलेंगे चराने। वो भी आगे जा रहे हैं बहुत ज़्यादा। भाई इससे मैं बात नहीं कर रहा हूँ, परेशान कर रहा है उसी टाइम से। चुप हो जा थोड़ी देर के लिए। अब ये देख सकते हैं, ये सीधा आगे जा रहे हैं। भाई चुप हो जा प्लीज़, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा। तुझे तेरे साथ भी बात करूँगा, पहले मुझे ये दिखाइए। अब देख सकते हैं, ये इतने सारे शिप्स है और ये डरपोक है, डरता है इन सब से इतने ज़्यादा है। यहाँ से लेके वहाँ तक सीधे ये दो बंदे। चुप हो जा, चुप हो जा। तो ये भी बस चराने ले जा रहे हैं यहाँ से। ओए, मैं टच करके आता हूँ। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। भाई भाग गया, तेरी वजह से भाग गया डरपोक। ये क्या है यार, मेरे पैर में कांटा पड़ गया। रुक जाओ, ये भी मसला है यहाँ का एक। चलो मैं अभी इससे मिलते हैं, फिर चलते हैं घर। बस ये अभी यहाँ से आगे सीधा सड़क के उस पार जा रहे हैं खाने। चलो हमें भी चलना चाहिए। और आज की वीडियो यहीं पे एंड करते, मिलते हैं दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।